हमने ये बड़ा स्पष्ट कहा कि आपने अभी तक हमें बिना सुने कोई विवाद है कि नहीं कोई डिस्प्यूट है कि नहीं आपके अनुच्छेद के अंदर वो निर्णित कर लिया है वो गलत होगा पहले हमको सुने प्राथमिक रूप से और फिर निर्णित करें कि कोई डिस्प्यूट विवाद है कि नहीं दूसरा हमने सुनवाई नेचुरल जस्टिस का मुद्दा भी उठाया हम रिस्पोंडेंट्स हैं हम जवाबदेही करते हैं इसलिए हमने ये पहले रूप से प्राथमिक विरोध किया है चुनाव आयोग ने कहा कि वो हमारा ये प्राथमिक विरोध इस वक्त प्राथमिक रूप से नहीं मान सकते वो किया है लेकिन हमारा पक्ष में रख दू बात संक्षेप में बाकी तो अंतिम निर्णय अंत चुनाव आयोग का होगा हमारा पक्ष मुख्य रूप से इन बिंदुओं पे है कि कोई भी व्यक्ति गलत दस्तावेज फोर्स दस्तावेज झूठे बेमानी दस्तावेज दायर करके ये नहीं कह सकता कि कोई विवाद है डिस्प्यूट है एक मानसिक उपज बना के एक इमेजनरी डिस्प्यूट बना के चुनाव आयोग में घुस जाए और दो दो पार्टियां बताने लगे हमने उस इमेजनरी डिस्प्यूट के विषय में कई दस्तावेज रखे हैं अभी हमारा समय आने वाला है बहस करने का अभी हमने बहस नहीं की है उसमें हम बताएंगे चुनाव आयोग को जो कि दस्तावेज हमने रखे हैं अभी प्राथमिक रूप से रखे हैं बाद में हम और विस्तार से रखेंगे कि कई ऐसे दस्तावेज हैं जहाँ की व्यक्ति की मृत्यु हो गई है वो एग्जिस्ट नहीं करता है उसको क्लेम किया है कि पार्टी का हिस्सा है कई ऐसे दस्तावेज हैं जो पूरी तरह से हस्ताक्षर हुआ है एक्स जगह पे और वो व्यक्ति रहता है हज़ारों मील दूर वाई जगह पे कई ऐसे दस्तावेज हैं जहां उसने लिखित रूप से कहा है कि ना मैं जानता हूं ना मैंने हस्ताक्षर किया ना मेरे से किसी ने बात की ना मैंने ये हलफलामा दिया है कुछ भी नहीं किया मैंने कई ऐसे हस्ताक्षर कई ऐसे दस्तावेज़ हैं जो बड़े स्पष्ट रूप से किसी और पार्टी का व्यक्ति है उसको दिखा दिया अपने फैक्शन में इत्यादि इत्यादि ये सब वही दिखाते हैं कि ये एक इमेजनरी डिस्प्यूट बनाई गई है एक इमेजनरी रूप से एक पार्टी को तोड़ने की आज दूसरा एक तो बात यह हुई दूसरी बात बहुत महत्वपूर्ण है संघीय ढांचा जो है संघ का ऑर्गेनाइजेशन का उससे जो याचक है वो दूर भाग रहे हैं उन्होंने दस बार यह दलील की कि जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है संघ का ढांचा है उसको हम नहीं देखना चाहते दूसरा जो विधायिका का ढांचा है एमपी पी एम का वो उच्चतम न्यायालय ने नकार दिया है सुभाष देसाई के निर्णय में तो एक बड़ा रोचक नया टेस्ट उपज किया है दूसरे पक्ष जिसका हम खंडन करेंगे जिसको हम बताएंगे गलत क्यों है उन्होंने एक नॉन एग्जिस्टेंट टेस्ट एक बिल्कुल गैर कानूनी टेस्ट बनाया है कि आप सिर्फ एम पी को काउंट कर लीजिए यद्यपि उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि जहां डिस्कालिफिकेशन की याचिकाएं लंबित हैं वहां आप एम पी काउंट नहीं कर सकते उन्होंने कहा कि आप उनको काउंट करिए और उससे भी ज्यादा एक अजीबो गरीब टेस्ट बताया है कि उन एम पी को कितने वोट मिले उनको गिनिए आज तक हमने कानून में ऐसे टेस्ट नहीं सुने हैं मैं समझता हूं कि निराधार है मैं समझता हूँ कि ये याचिकों की बौखलाहट और घबराहट का द्योतक है हम इस सबको डील करेंगे मैं ज़्यादा विस्तार में नहीं कहना चाहता लेकिन आज अगर एन कोई है एन जो बनी एन की योजना की एन की रचना की एन को बढ़ाया एन का चेहरा वो मेरे साथ खड़ा है ये अजीबोगरीब बात है कि दूसरे लोग इस प्रकार के अजीबोगरीब गरीब दलीलों पे कह रहे हैं कि ना ऑर्गेनाइजेशन टेस्ट कर सकते हैं ना विधायक का टेस्ट कर सकते हैं और जिस आदमी ने बनाया पूरा एनसीपी उसको इग्नोर करें आई एल बी वेरी ब्रीफ इन इंग्लिश We have appeared today over two hours. The hearing went. The first part of the hearing for about an hour was our preliminary objection, where we said that you are obliged to determine as a threshold issue whether there is a dispute or not. Your jurisdiction depends on whether there is a dispute or not. The commission heard us but said we will not decide at this stage. That application we have liberty, that rejection we can challenge in a court if we wish. We'll take that decision collectively later. The main part of the argument of the other side to which we have not yet replied that argument of the other side will continue next week but we will reply in the near future is very interesting quite amazing and according to me non existent in law the first argument they are saying is that we don't want the organizational test they know that 99% of the overwhelming majority of the ncp cadre is with the man standing next to me the man who founded it the man who created it the man who dreamt it the man who propounded it the man who prospered it they are saying ignore the organizational test second thing they are saying that although the Supreme Court has clearly said that where a disqualification is pending, you cannot apply the legislative majority test. But they say, no, we will distinguish the Supreme Court in this way and that way. So they are also running away from the organizational test. They are out of the legislative test because the Supreme Court says no. But they invent a test to suit themselves. The invented test is contrary to the Supreme Court, count the MP, count the MLA, and then they add something I've never heard of, something non existent in law, count the votes which that MP, MLA, or MLC got. ड ऑफ दिस टेस्ट फ्रॉम सादिक अली टू सुभाष देसाई टू उधव ठाकरे के सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स अपलाई एनी वी रिजर्व आर राइट रिप्लाई दिमशन एज अशोर्ड अस दट इविव अंट टाइम टू फाइल रिप्लाई एंड टू मेक आर आर्गूमेंट्स बट टुड दिसमरी ऑफ वॉट हैपन नाव यॉ आंसर एनिथिंग मोर प्लीज अलाव अस टू नेक्स्ट डेट इज फॉर देर आर्गूमेंट्स ऑन मंडे देर बी पॉसिबली फर्दर आर्गूमेंट्स नॉट फॉर अवर डेट यूज है जहाँ की व्यक्ति की मृत्यु हो गई wo exist nahi karta hai उसको क्लेम किया है कि पार्टी का हिस्सा है कई ऐसे दस्तावेज हैं जो पूरी तरह से हस्ताक्षर हुआ है एक्स जगह पे और वो व्यक्ति रहता है हजारों मील दूर वाई जगह पे कई ऐसे दस्तावेज हैं जहाँ उसने लिखित रूप से कहा है कि ना मैं जानता हूँ न मैंने हस्ताक्षर किया न मेरे से किसी ने बात की न मैंने ये हलफलामा दिया है कुछ भी नहीं